भारत के राष्ट्रीय पक्षी मोर को आवारा कुत्तों ने एक साथ हमला बोलकर किया घायल। मोर के पंखों को आवारा कुत्तों ने नोचकर शरीर से उखाड़ दिया। मोर अब उड़ने की हालत में नहीं है। वो मोर जख्मी होने के कारण चढ़ नहीं सकता। किसी तरह क्षेत्रीय गांव के लोगों ने आवारा कुत्तों को भगाकर मोर को बचाया और सेमरी गांव के अम्बेडकर पार्क में बने कमरे में बचाकर रखा। और मोर 2 दिन से रूम में रही है। और राहुल नाम के व्यक्ति ने मोर को हालत देखते हुए 112 पर कॉल कर पुलिस को सूचना दी। 112 पुलिस ने आकर वन विभाग को कॉल किया, लेकिन अभी तक वन विभाग से कोई टीम नहीं आई। इससे राष्ट्रीय पक्षी मोर का उपचार ना हो नहीं सका है। और थाना ताशकंद क्षेत्र के ताल सेमरी गांव का मामला है।